हाय फ्रेंड, कैसे हैं आप फ्रेंड। आज मैं आपको दिखाने वाला हूं कि मेरे पास में ये एक ब्लूटूथ है, आप देख पा रहे होंगे। और इसमें प्रॉब्लम जो है वो फ्रेंड्स ये है कि आप देख पा रहे होंगे कि ये इसकी स्पीकर की वायर जो हैं वो दोनों ही स्पीकर की ख़राब हैं। तो आज हम लोग क्या करेंगे कि इन स्पीकर्स, आप देख पा रहे होंगे ये भी स्पीकर टूटा हुआ है, तो हम स्पीकर और इनकी वायर दोनों को आज चेंज करेंगे और देखेंगे कि इसे कैसे चेंज करते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाला है, इसलिए वीडियो को आप पूरा देखें ताकि आप अपना ब्लूटूथ जो है उसको भी आसानी से रिपेयर कर पाएँ। तो चलिए मैं फटाफट से इसके जो ये स्क्रू लगे हुए हैं इनको ओपन कर लेता हूँ, इसका कवर जो है उसको हटा लेता हूँ और उसके बाद एक एक करके स्पीकर चेंज करके आपको दिखाता हूँ और बताता हूँ कि आप उसको किस तरह से आसानी से चेंज कर पाएंगे। फ्रेंड, मैंने इसका स्क्रू जो है उसको अलग कर लिया है। चलिए मैं इसको ओपन कर लेता हूँ, यहाँ से ही आसानी से जो है वो ओपन हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से आप इसे ओपन कर लें और इसके बाद में फ्रेंड्स आप यहाँ पर हल्का सा इसे ओपन कर दें, इस तरीके से ये अलग हो जाता है। ठीक है, फिलहाल मैं स्पीकर की वायर्स जो हैं इनको अलग कर देता हूँ और ये स्पीकर ख़राब है, इसकी जगह पर हम फ्रेंड्स ये स्पीकर लगाने वाले हैं इस टाइप का। ठीक है, तो मैं इसको लगा देता हूँ। फ्रेंड्स, ये बिल्कुल इजी है, बस आपको दो ही टाके जो हैं वो लगाने होते हैं और इसमें कुछ भी नहीं है, बहुत आसानी से आप इसको चेंज कर सकते हैं। तो मैंने फ़िलहाल ये लगा दिया है। चलिए अब मैं इसे बंद कर देता हूँ और इसका कवर भी लगा देता हूँ बहुत ही आसानी से। ठीक है, तो मैंने फ्रेंड्स इसका कवर जो है वो लगा दिया है। चलिए स्क्रू भी लगा टाइट कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स, मैंने इसका स्क्रू टाइट कर दिया है। आप देख पा रहे होंगे कि इसकी वायर जो है वो भी मैंने चेंज कर दी और इसका स्पीकर भी चेंज कर दिया। देखिए ये ख़राब है, ये वाला ये मैंने चेंज किया है। ठीक है, तो ये कंप्लीट हो गया है। चलिए हम इसको भी चेंज कर देते हैं। तो फटाफट से मैं इसे भी ओपन कर लेता हूँ, इसका स्क्रू जो है। फ्रेंड्स, इसका कवर हटा दिया है। चलिए इसकी वायर भी आराम से चेंज कर लेते हैं। इसकी वायर भी चेंज करना बहुत ही आसान है, इसमें दो ही वायर्स हैं अलग लगी हुई, आप इनको आसानी से आयरन की मदद से चेंज कर सकते हैं। ठीक है, ये मैंने इसकी दोनों वायर्स अलग कर ली हैं। चलिए अब मैं इनकी जगह पर नई वायर जो है वो लगा देता हूँ। ये इसकी एक वायर लगा दी है मैंने और अब मैं ये दूसरी वायर जो है इसे भी लगा देता हूँ।
फ्रेंड्स मैंने इसकी दोनों वायर्स लगा दी हैं। चलिए अब मैं इसका कवर भी लगा देता हूँ। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसकी दोनों वायर्स लगा दी हैं। फ्रेंड आपने देखा कि इसकी वायर्स को चेंज करना कितना आसान है। ये बहुत ही आसान है। फ्रेंड्स अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सेलेक्ट कर लें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।